नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करूंगा कि एस्कोरिल एलएस सिरप क्या है, इसका कंटेंट क्या है, इसका उपयोग क्या है, ये कौन से कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और इसका MRP कितना है, सभी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, बात करने से पहले आप लोगों से मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोग मेरे YouTube चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे एक लाल रंग का बटन आएगा, उसको टच कर ले। उसके बाद एक छोटा सा घंटी आएगा, उसको भी टच कर ले, ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, एस्कोरिल एलएस सिरप क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। एस्कोरिल एलएस सिरप जो है ग्लेनमार्क कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और इसके कंटेंट के बारे में बात करें तो इसमें 3 कंटेंट मिलाया गया है। लेवोसल बेटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड गाइफेनिसिन एक्सपेक्टोरेंट। अब हम जानेंगे कि इस 3 कंटेंट का प्रयोग क्या है। तो सबसे पहले लेवोसल बेटामोल सल्फेट के बारे में बात करते हैं। तो लेवोसल बेटामोल सल्फेट का प्रयोग अस्थमा, फेफड़े की सूजन तथा सांस की तकलीफ में इसका प्रयोग किया जाता है। और एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड का प्रयोग बलगम को पतला और कम करता है, जिससे खांसी में आराम पहुंचता है। और अंत में बात करें गाइफेनिसिन की, तो यहाँ एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम चिपचिपाहट को कम करता है, जिससे कि म्यूकस तेज गति के साथ खांसने पर फेफड़ों से आसानी से बाहर निकल आता है, जिससे कि एस्कोरिल एलएस सिरप का सामान्य उपयोग सर्दी, खांसी, जुखाम, इसके अलावा एलर्जिक युक्त खांसी में, अस्थमा में या फिर आपको खांसी के चलते सांस लेने की तकलीफ में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा सीने की जकड़न, गले में तेज खराश होने से बलगम वाली खांसी में भी उपयोग किया जाता है। अब इसके डोजेज के बारे में बात करते हैं दोस्तों। तो बड़ों में 10 से 20 ml दिन में 2 से 3 बार तक, और बच्चों में जिसका उम्र 12 साल से 17 साल के बीच है, इसके लिए 5 ml से 10 ml दिन में 2 से 3 बार तक उपयोग में ले सकते हैं। सिरप के बेहतर रिजल्ट के लिए तुरंत पानी या किसी भी तरह के खान पान का सेवन ना करें 30 मिनट तक। इस सिरप से होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं दोस्तों, जैसे मुंह सूखना, पेट दर्द, पाचन की शिकायत, नींद ना आना, इस सिरप की ये सब साइड इफ़ेक्ट है। अब इस सिरप की सावधानियां के बारे में बात करते हैं। तो इस सिरप को जो महिलाएं है या प्रेग्नेंट है, छोटे बच्चों में स्तन या दूध स्तपन कराती है, ऐसी महिलाएं डॉक्टर की सलाह से इस सिरप को ले। अब दोस्तों, अंत में एक बात करते हैं कि किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाता है और इसका MRP रेट 99 रुपये तक है।